हेलो दोस्तों, आप लोग का यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं आप लोग को लेके आया हूँ ट्राइलोटस सिरप। ये बना है लीफ फूड कंपनी का बना हुआ है। इसकी मार्केट एमआरपी है 110 रुपये, जो आपकी नज़दीकी मेडिकल हॉल को आपको बहुत आसानी से मिल सकती है। ये सिरप ड्राई कफ में काम आता है। इसमें देखिए फार्मूला ट्राइपोलोडीन है, हाइड्रोक्लोराइड है, डेक्सामेथाफिन है, हाइड्रोमुराइड सिरप से मिलके बना है। इसका अच्छा से रिस्पॉन्स देखने को मिला है। बहुत बढ़िया इसका कॉम्बिनेशन है। यूज करने से पहले आप नज़दीकी मेडिकल हॉल पे संपर्क डॉक्टर से कर लें। बिना डॉक्टर की सलाह से यूज ना करें। इसका साइड इफ़ेक्ट में क्या है देखिए, जैसे उल्टी आना, जी घबराना, चक्कर आना, सुस्त होना, सर दर्द करना, नींद लगना, यही सब इसका साइड इफ़ेक्ट है।